हेलो एवरीवन, इट्स मी चाइल्ड केयर प्रकाश। आज के इस हम वीडियो में जानेंगे जो बच्चा है अभी हुआ है, इसको जो है सांस लेने में दिक्कत है। बच्चे का वजन 2 किलो 700 है। ये बच्चा कहर भी रहा है, इसको सांस लेने में दिक्कत है, दम भी फूल रहा है। इसको NICU में रखा जा रहा है फॉर ट्रीटमेंट। ये बच्चा नॉर्मल हुआ है। इस बच्चे को ऑक्सीजन लगाया जा रहा है ताकि जो सांस लेने में दिक्कत है उसमें रिलीफ मिले। भैया उसको भूख लगा है। मैं अपनी चालू